एक सीक्रेट जान लो, वायरल वीडियो देखी नहीं जाती, फील की जाती है। हर ट्रांजेक्शन पर साउंड, हर जूम पर इम्पैक्ट, हर रिवील पर ब्लास्ट। ब्रेन को नया सिग्नल मिलता है और व्यूअर्स स्क्रॉल नहीं करते। साइलेंट वीडियो अटेंशन खो देती है, एनर्जी वाली वीडियो रिटेंशन बढ़ा देती है। एक बात याद रखो, साउंड यूज करो वेपन की तरह, ना कि वॉलपेपर की तरह। स्मॉल इम्पैक्ट, बिग डिफरेंस। लाइक सब्सक्राइब करो। नेक्स्ट पार्ट में बताऊंगा एल्गोरिथम को वीडियो रिकमेंडेड करने पर मजबूर कैसे करें।